दोस्तों कैसे हैं आप। GOIT पोस्ट कोड 817 टाइपिंग एग्जाम टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो गया है। फ्रेंड्स थोड़ा सा मोटिवेट करूंगा, उसके बाद बताऊंगा कि टाइपिंग टेस्ट में कैरेक्टर्स क्या होते हैं, स्ट्रोक्स क्या होते हैं, वर्ड काउंट कैसे किया जाता है। तो पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो में आखिर तक बने रहे। फ्रेंड्स आपको एक बात ध्यान रखनी है, यदि आपका सिलेक्शन टाइपिंग टेस्ट के लिए हो चुका है, यदि आपका सिलेक्शन टाइपिंग टेस्ट के लिए हो चुका है तो आपको पूरा का पूरा फोकस अपनी टाइपिंग पे देना है। फ्रेंड्स मैंने एग्जांपल दिया था पिछली वीडियो में 447 का, 447 और 556 का। तो फ्रेंड्स कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किए कि 556 में तो सिचुएशन कुछ और थी। दोस्तों मैं आपको 556 की सिचुएशन की बात करूं तो जनरल कैटेगरी की सिंपली बात कर रहा हूं। फ्रेंड्स 38 लगभग, मैं आई एम नॉट श्योर कि 38 था या 39 था, 38 नंबर का जिसका टेस्ट क्वालिफाई हुआ था, जो भी रिटन टेस्ट होता है, वो भी आपका टाइपिंग के लिए सिलेक्ट हुआ। ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स इस बात को। 38 नंबर वाला व्यक्ति भी सिलेक्ट हुआ, किसके लिए? आपका टाइपिंग के लिए। अब उसके बाद हुआ क्या फ्रेंड, जो 38 मार्क्स वाला कैंडिडेट था वो भी आपकी डॉक्यूमेंटेशन के लिए सिलेक्ट हुआ। आपकी जो 1/3 के रेशो में, अब देखिए ना दोस्तों, 10 में से उनको 3 छांटने थे, ठीक है, 10 में से उन्हें 3 ही लेने थे। तो जो 38 नंबर वाला है वो इन 3 की कैटेगरी में भी आया। हालांकि 556 में मार्क्स जो थे वो बहुत हाई भी थे लोगों के। तो अब ये चीज आपको ध्यान रखनी है, जो आपकी कंडीशन चेंज हुई, जो आपकी टर्म पॉलिसी बनी, वो तो फ्रेंड्स फाइनल रिजल्ट में बनी। जो आपके डिप्लोमे वाले कैंडिडेट बाहर होते हैं या अदर कोई रीजन से बाहर होते हैं, वो टर्म एंड कंडीशन तो आपकी फाइनल रिजल्ट में लगी, डॉक्यूमेंटेशन में तो ये सब नहीं हुआ। तो दोस्तों 556 की जो आपकी 38 नंबर वाला व्यक्ति टाइपिंग से सिलेक्ट होके 1/3 में गया और 1/3 से एक में फाइनल लिस्ट में भी गया। तो फ्रेंड्स जितने भी मार्क्स हो, आपकी किस्मत कभी भी बदल सकती है। आपको टाइपिंग पे ध्यान देना है। 85 में से 85 मार्क्स आ जाए, यदि आपका टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई नहीं होता है फ्रेंड्स, तो 85 में से 85 मार्क्स लेने वाला भी बाहर हो जाएगा। तो क्या फायदा दोस्तों, आपके मार्क्स कितने भी हो, टाइपिंग के लिए सिलेक्ट है तो आपको अपना पूरा का पूरा फोकस टाइपिंग पे देना है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, कुछ आपके क्वेश्चंस होते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ लिखा फ्रेंड्स APPLE। अब देखिए दोस्तों कि इस एप्पल में कितने वर्ड होंगे। वर्ड तो फ्रेंड्स ये एक ही है, ठीक है, वर्ड तो ये एक ही है, एक ही शब्द है, लेकिन इसमें स्ट्रोक भी काउंट किए जाते हैं। HPVSC में जो सबऑर्डिनेट बोर्ड है वो करता क्या है, वो मेन स्ट्रोक काउंट करता है। अब इसमें कितने स्ट्रोक होंगे, सबसे पहला आपका ए स्ट्रोक हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका ये पी, ये दूसरा स्ट्रोक हो गया, फिर ये पी है ये तीसरा स्ट्रोक हो गया, ये एल है ये चौथा, और ये ई ये पांचवा। दोस्तों जिस वर्ड में 5 स्ट्रोक होंगे वो पूरा का पूरा वर्ड आपका काउंट होगा एक शब्द, ठीक है। ये जो एप्पल बना दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, ये जो एप्पल बना, ये आपका कितने करेक्टर है, इसमें कितने स्ट्रोक है, 5 स्ट्रोक का मतलब एक आपका टक लगाना है आपको। कुछ भी लिखा आपने, कॉमा लिखा, ABCDXYZ, ये आपका स्ट्रोक कहलाता है, ठीक है। तो एप्पल में कितने स्ट्रोक हुए आपके, कितने बटन दबाए आपने, 5। तो APPLE ये आपका पूरा का पूरा एक ट्रैक्टर हो गया, पूरा का पूरा एक वर्ड हो गया। अब होता क्या है, जरूरी नहीं आपके वर्ड 5 ही ट्रैक्टर के हो। आपका ये IS है, इज, THE ये दी है, ये भी तो आपके करेक्टर है। अब इसमें कैसे काउंट होगा, एप्पल तो था ये दोस्तों 5 के 5 करेक्टर, इसके बाद आपने स्पेस या फिर आपने इज लिखा। अब ये आपको स्पेस भी काउंट करना है एप्पल के बाद का, ठीक है। एप्पल के बाद आपका कितना स्पेस होता है, एक स्पेस आपका एप्पल के बाद होता है। अब आप थोड़ा सा यहाँ नजदीक करके देख लीजिए, एक जो आपका स्पेस है ये एप्पल के बाद आपने एक स्पेस दिया, 5 तो यहाँ तक हो गए, एक वर्ड तो आपका काउंट हो चुका है। अब आपका शुरू होगा दूसरा वर्ड, यहां से आपका दूसरा वर्ड शुरू हो रहा है इस जगह से, ठीक है, इस स्पेस से आपका दूसरा वर्ड हो रहा है। 1 2 3, 3 करेक्टर तो इसमें हो गए, चौथा आपका ये स्ट्रोक हो गया स्पेस का, फिर से पांचवा आपका ये हो गया। अब देखिए दोस्तों, ये आपके यहां तक कितने वर्ड बने, 2 वर्ड काउंट हो गए, पहला वर्ड ये, दूसरा वर्ड आपका ये हो गया।
समझे दोस्तों, पहला वर्ड आपका ये हो गया, दूसरा वर्ड ये हो गया, अब तीसरा वर्ड आपका यहां से शुरू होगा। अब टोटल कितने स्ट्रोक लेने होते हैं आपको? 1500। ठीक है, 1500 आपको स्ट्रोक लेने होते हैं, 1500 स्ट्रोक आपको टाइप करने होते हैं टोटल। अब क्या होता है 1500 में, जरूरी नहीं, अब कुछ वर्ड आपके 6 स्ट्रोक का भी होते हैं, कुछ वर्ड आपके 7 स्ट्रोक के भी होते हैं, बहुत लेंथी लेंथी वर्ड भी आ रहे हैं दोस्तों। तो 7 के यदि 10-12 वर्ड्स भी होंगे तो 1500 में जरूरी नहीं आपके 300 करेक्टर बन जाएं। लेकिन सबऑर्डिनेट बोर्ड ने किया क्या है कि आपका करेक्टर 7 का हो, आपका वर्ड 7 करेक्टर का हो, या फिर आपका वर्ड हो 2 करेक्टर का, ठीक है, तो उन्हें 5 में काउंट करना है। ये देखिए 5, ये तो 1500 को डिवाइड करेंगे 5 से, तो ये बनता है आपका कितना? 300। कितने बनेंगे? 300। तो इस तरह से आपको 300 मारने होते हैं। अब काउंट कैसे होती है आपकी टाइपिंग? इसे 10 से डिवाइड कर दिया जाता है, तो ये बन जाएगी आपकी स्पीड 30 वर्ड पर मिनट। ठीक है दोस्तों, तो 30 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ क्वेश्चन जिन्हें कमेंट में पूछा गया, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया जितनी जानकारी मुझ में थी। यदि कुछ और भी क्वेश्चन आपके, कुछ और भी क्यूरीज है तो मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपके प्रश्नों का सॉल्व करने की, आंसर देने की। बाय बाय, टेक केयर। चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब।